मेरे लिए एक प्लेट दूध वाले नूडल्स पैक कर दो। रुको, मैं अभी ला कर देता हूँ। ठीक है। ग्राहक के लिए दूध वाले नूडल्स तैयार कर दो। दूध वाले नूडल्स? लेकिन दूध तो खत्म हो गया है। तो फिर हम ग्राहक को मना कर देते हैं। रुको, ऐसा मत करो, मैं कुछ इंतजाम करती हूँ। तुम जाकर उससे कह दो कि नूडल्स 10 मिनट में तैयार हो जाएंगे। ये तुम क्या कर रही हो? ये तो नकली दूध बनाने वाला केमिकल है। ये लीजिए आपके दूध वाले नूडल्स। वाह, मेरी भाभी को ये बहुत पसंद आएंगे। क्या कहा भाभी? हाँ, वो प्रेग्नेंट है, मैं उनके लिए ही ले जा रही हूँ। अगर इस नकली दूध से कुछ हो गया तो? मुझे लगा वो खुद खाने वाली है। भाई, एक प्लेट दूध वाले नूडल्स पैक कर दो। पिछली बार वाले नूडल्स मेरी भाभी को बहुत अच्छे लगे थे। वो लड़की फिर से आ गई है। इस बार असली दूध ही डालना। मतलब उसकी भाभी को कुछ नहीं हुआ, और वैसे भी नकली दूध से तो फायदा हमारा ही है। क्या मेरे नूडल्स बन गए? हाँ, ये रहे आपके नूडल्स। पहले मुझे हाथ धोने हैं। आप किचन में जाकर हाथ धो लीजिए। अरे, ये तो वही नकली दूध वाला केमिकल है। मतलब ये लोग मुझे नकली दूध वाले नूडल्स दे रहे हैं। आपकी किचन में ये केमिकल क्यों रखा है? वो शायद गलती से रख गया होगा। मैं ये नूडल्स नहीं लूंगी। हमें माफ कर दो, पहले हमसे गलती हुई थी, लेकिन इस बार हमने नूडल्स असली दूध से ही बनाए हैं। दोस्तों, क्या मुझे ये नूडल्स लेने चाहिए?